वेलकम टू सीरीज ऑफ बायो कॉम्बिनेशन डे 2 बायो कॉम्बिनेशन नंबर 2। ये मेडिसिन आपको ब्रीदिंग ट्रबल के नाम से मिल जाएगी। ये हेल्प करती है टू ट्रीट ब्रोंकियल अस्थमा, वीजिंग कफ या फिर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही है। साथ ही इस मेडिसिन का काम होता है कि आपकी जो लंग्स में कंजेशन है उनको साफ करने का। म्यूकस जमा है तो म्यूकस को बाहर निकाल के लाएंगी। आपको जो डिफिकल्टी हो रही है ब्रीदिंग में उसको रिलैक्स करती है। इसमें 4 मेडिसिन के कॉम्बिनेशन होते हैं, कालीफॉस, मैकफॉस, नेट्रोम्यूर, नेटम सल्फ। ये चारों ही मेडिकेशन बलगम को निकालने में और सांस में राहत देने के लिए होती हैं। एडल्ट के लिए डोज रहता है 4 गोलियां दिन में 3 बार। वहीं बच्चों को भी आप ये दे सकते हैं 2 गोलियां दिन में 3 बार।